सुंदर अप्रतिम मनमोहक सौभाग्य अलंकार मंगळसूत्र महोत्सव शंभर टक्के जीएसटी अलंकार सराफ बाजार आणि गंगापूर रोड नाशिक सेंट विन्सेंट पलोटी स्कूल मध्ये नवकल्पना आणि सर्जनशीलतेचा भव्य सोहळा संपन्न झाला बावीस फेब्रुवारी रोजी सेंट विन्सेंट पलोटी स्कूल या ठिकाणी बहुप्रतिक्षित विज्ञान कला आणि हस्तकला प्रदर्शनाचं आयोजन करण्यात आलेलं होतं हे प्रदर्शन मोठ्या उत्साहात पार पडलं या कार्यक्रमानं संपूर्ण शाळेचे मैदान सर्जनश्रैलतेचे आणि नवसंकल्पनाचे केंद्र बनले होते विद्यार्थ्यांना त्यांच्या अद्वितीय संकल्पना आणि प्रयोग सादर करण्यासाठी हा एक उत्तम मंच या निमित्तानं मिळाला ज्यामुळे विज्ञान गणित आणि भाषा यांसारख्या विविध विषयांबद्दल जिज्ञासा आणि सखोल अभ्यास करण्याची प्रेरणा मिळाली कार्यक्रमात अधिक रंगत आणण्यासाठी अनेक इंटरॅक्टिव्ह सुद्धा या ठिकाणी तयार करण्यात आलेले होते यात देखील विद्यार्थ्यांनी उत्तम असा सहभाग घेतला दरम्यान या ठिकाणी मजेदार खेळ आणि उपक्रमांसाठी गेम झोन करण्यात आलेला होता त्याचबरोबर चविष्ट स्ट्रीट फूडच्या विविध प्रकारांसाठी फूड झोन तयार करण्यात आलेला वेगवेगळ्या रोमहर्षक स्पर्धांसाठी स्पर्धा झोन संपूर्ण प्रेक्षकांना गुंतवून ठेवण्यासाठी मनोरंजन झोन आदी झोन तयार करण्यात आलेले होते दरम्यान सर्व आलेल्या मान्यवरांनी तसेच पाहुण्यांनी या आनंददायी वातावरणाचा मनमुराद असा आनंद घेतला जो हमारा स्कूल में हर साल आ, आर्ट क्राफ्ट साइंस मैथ्स साइंस एक्सबिशन एंड फैटे हर साल होते हैं तो इस बार ये बच्चों के लिए बहुत बड़ा आ, मौका है इसमें भाग लेने के लिए उनका साइंटिफिक टम्बर बढ़ाने के लिए और इससे उनको कॉन्फिडेंस मिलते हैं जो उसमें भाग लेके प्रेजेंटेशन स्किल्स तो टीम वर्क होते हैं तो इस बार कुछ नया हम लोग आ, जो लास्ट ईयर से थोड़ा नया कुछ लाया था जैसे मैथ्स का और लैंग्वेजेस का हिंदी मराठी इंग्लिश लैंग्वेजेस का भी एक्सिबिशन था और काउंसलर्स जो काउंसलिंग का स्पेशल काउंटर था और जो कुछ हमारा नया जैसे ईटरीज़ है रिलैक्स करने के लिए आज पेरेंट्स और बच्चे लोग मिला के आज आके एक दिन जो नॉर्मल हमारा रूटीन है उससे अलग तरीके से इधर स्पेंड करते हैं और बहुत सारा कंपटीशन भी है जैसे उनका कॉन्फिडेंस बढ़ाने के लिए उनका टैलेंट को एक्सिबिट करने के लिए बहुत सारा कंपटीशन भी रखा था जैसे रंगोली आज मुझे इनवाइट किया गया एज ए चीफ गेस्ट जिसके लिए मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ हमारे मैनेजमेंट का कि क्योंकि एक अपॉर्चुनिटी होती है बच्चों के साथ इंट्रैक्शन का वो भी कल्चरल प्रोग्राम्स जो कि बहुत इंपॉटेंट हैं ऐसे इवेंट्स बच्चों की पर्सनालिटी में काफ़ी कुछ एक अलग सा एक इम्पॉर्टेंस रखते हैं क्योंकि जो अवेयरनेस है साइंस के प्रति कल्चर के प्रति क्राफ़्ट के प्रति इसके इसके थ्रू इन एग्जिबिशंस के थ्रू ऐसे प्रोग्राम्स के थ्रू अवेयरनेस डेवलप होती है और लाइफ में आगे कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंस ऐसे प्रोग्राम्स रखते हैं क्योंकि ये ओवरऑल डेवलपमेंट में सिर्फ स्कूल तो पढ़ाई लिखाई पढ़ाई लिखाई के साथ बहुत सारी चीज़ें आती हैं जिसमें से ये एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है जो कि मैं समझता हूँ कि हर स्कूल हर कॉलेज में होना चाहिए जो कि आगे के आने वाले समय के लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है हर एक इंडिविजुअल के लिए मेरे लिए आपके लिए सभी के लिए विद्यार्थ्यांचा मोठ्या प्रमाणावर सहभाग या स्पर्धेत दिसून आला यामुळे सेंट विन्सेंट पलोटी स्कूलच्या शिक्षणातील उत्कृष्टता आणि सर्वांगीण विकासासाठीच्या बांधिलकीला आणखी बळकटी मिळाली संजय परमार नाशिक न्यूज नाशिक